स्वागत है आप सभी का ब्रेन को एक्टिव कीजिए एग्जाम टूनर के साथ। आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। डब्ल्यूएचओ कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने आपको बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए डॉक्टर पैट्रिक अमोथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसने ऑनलाइन मेडिसिन प्लेटफॉर्म मेडलाइन का अधिग्रहण किया है फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फार्मेसी ने। अगला देखते हैं, किस देश ने H10N3 बर्ड फ्लू के दुनिया के पहले मानव मामले की सूचना दी है, इसका आंसर है ऑप्शन ए चीन। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे पहले की वीडियो प्लेलिस्ट में आकर जरूर देखिएगा। 700 से ज्यादा वीडियो मिल जाएंगे आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। पढ़ते रहिए, ध्यान रखिए अपना।